हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और आज कहाँ गए थे आप लोग? कैच कीजिए। और मैं बता देती हूँ कि मैं आज ट्रेनिंग था, मेरा फर्स्ट ट्रेनिंग। मैं AWW में काम करती हूँ। और आप लोग बताइए, आप लोग कैसे हैं? और इतना बड़े सुनसान रास्ते में कोई नहीं दिखे। इधर से भी देखिए, चारों तरफ जंगल ही जंगल। और आप सब देख सकते हैं, मैं अकेले और मेरे साथ ये मेरा वाहन देख सकते हैं। और मैं साइकिल चलाते चलाते थक गई तो चलने लगी हूँ। और भूख भी बहुत ज़्यादा लगा है। और अभी के बज रहा है 2। मैं सुबह को 9:30 में निकला था, 9:30 को। अभी बज रहा है 2। और गाइस, मुझे सपोर्ट कीजिए क्योंकि साइकिल में बहुत दिक्कत होती है। एक स्कूटी खरीद पाऊँ, इतना सपोर्ट कीजिए। तो थैंक यू, बाय बाय। आज के ब्लॉग इतना ही।